सब्सक्राइब कीजिए एम के चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम इमरान, आप देख रहे हैं मेरे चैनल एम के। और आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि आप देख सकते हैं यहाँ पर टू गुड से डैट मीन्स कि हमने फ्लिपकार्ट के न्यू ऐप से हमने इस फ़ोन को परचेज़ करा है, जो कि है एप्पल का आईफोन 7, जो कि आप देख सकते हैं आपके सामने ये फ़ोन है। यहाँ पर कुछ बिलिंग है और मेरा जो है ये फ़ोन ये सुपर कंडीशन में मेरे को मिला है। तो सुपर कंडीशन में मैंने लिया है इस फ़ोन को 21,000 में। और जो कि आप देख सकते हैं यहाँ पर कुछ बिलिंग्स हैं जो कि काफ़ी हद तक अच्छी पैकिंग है ऊपर की। बाकी अब देखते हैं अंदर में आपको क्या मिलता है। तो चलिए शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, इस पैक को करते हैं अब हम ओपन। तो चलिए यहाँ से करते हैं इसको कटिंग के लिए हमने टूल ले रखा है, एक नाइफ़ जो कि स्मॉल नाइफ़ है, और इसको हम कर देते हैं यहाँ से भी कट। ठीक है। तो आप देख सकते हैं ये रहा हमारा पैक। इसको ओपन करते हैं। तो दोस्तों ये हमारा रिफर्बिश्ड फ़ोन है, बट हमारा ये है सुपर कंडीशन में। तो ज़्यादा यूज़ फ़ोन बिल्कुल भी यूज़ फ़ोन नहीं है। सुपर कंडीशन मतलब ये होता है अनबॉक्स हुआ होता है, और मे बी उसने 1-2 दिन चला के टेस्ट लिया और फिर उसके बाद किसी कारण फ़ोन रिप्लेस हो गया हो। तो हम इसको यहाँ से तो देख सकते हैं यहाँ पर बबल रैप पैकिंग है। तो इसको हम यहाँ से कर देते हैं कट, इस साइड से कर देते हैं। कट हो गया है, बस इतने में हम इसको कोशिश करें निकालने की। तो ये नॉर्मली निकल गया। तो दोस्तों आप देख सकते हैं ये रहा आईफोन, जो कि है हमारा आईफोन। काफ़ी हद तक अच्छा फ़ोन है आईफोन, जो कि आप देख सकते हैं काफ़ी हद तक अच्छा पैकिंग दिया गया है। और पैकिंग ठीक है, एकदम अच्छी पैकिंग है। बॉक्स भी एकदम न्यू ही है। और जो इसका आप देख सकते हैं ये जो इस पर जो डायग्राम दिया आईफोन का, वो कुछ इस तरीके से थोड़ा सा बाहर निकला हुआ है, मतलब इसको थोड़ा 3D टाइप का ही बनाया गया है। तो ये आईफोन है और टू गुड की पैकिंग यहाँ पर है। तो चलिए इसको हम कर देते हैं यहाँ से कट। दोस्तों आप देख सकते हैं ये यहाँ से कर देंगे इसको कट, टू गुड की पैकिंग को। और नाउ हम इसको करेंगे ओपन, जो कि आप देख सकते हैं बहुत ही नॉर्मली ओपन हो जाता है। इसको कीपर साइड रखते हैं। और दोस्तों आप देख सकते हैं इसको हम नॉर्मली ओपन करेंगे, कुछ इस तरीके से पैकिंग आ जाएगी। दोस्तों आप देख सकते हैं ये रहा हमारा पैक। और नाउ आप देखेंगे यहाँ पर हमारा फ़ोन, जो कि है एप्पल का आईफोन। इसको हम एक कीप साइड रखते हैं। और फिर उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर हमें अंदर दिए गए चार्जर, जो कि फास्ट चार्जर नहीं है और लगभग ठीक ठाक है, जो कि आप देख सकते हैं। अब देखते हैं कब तक कैसे चलता है और क्या, मतलब नॉर्मली रहेगा। वैसे तो मैं आपको थोड़ा जूम करके दिखाने की कोशिश करूँगा। ये एप्पल का आईफोन देख सकते हैं, एप्पल इन कैलिफोर्निया, जो कि है मेड इन चाइना। और इस पर कुछ नंबर्स लिखे हैं आप देख सकते हैं, जो कि लिखा है मॉडल AI400, जो कुछ ऐसी कुछ लिखा हुआ है आप देख सकते हैं यहाँ पर। तो ठीक है, चार्जर इंडियन, हमें इंडियन वर्जन में मिला गया है चार्जर, जो कि कई बार जो इंटरनेशनल यूज़ यूकेस वगैरह में जो चार्जर यूज़ होते हैं, जो कि पिन पॉइंट होता है, तो वो चीज़ नहीं मिली है। बाकी ये हमारी वायर है, जो कि USB केबल है, जो आप देख सकते हैं आईफोन केबल, जो कि आपको सिर्फ आईफोन में लगेगी और कहीं यूज़ कर नहीं सकते हम। तो ठीक है, आईफोन ने अपना एकदम यूनिक चार्जर, यूनिक हर चीज़ है उसकी। तो ठीक है, लेंथ हम देख लेते हैं। इसकी लेंथ मिनिमम 1 मीटर के अराउंड है, बट उससे थोड़ी सी कम है। तो कोई नहीं, हम इसको एक कीप साइड रखते हैं। नौ अब देखते हैं हम अपना फ़ोन, जो कि एक चीज़ मैं और दिखाना आपको भूल गया, इसके अंदर एक बार देख लेते हैं कि क्या क्या दिया गया हमें। तो यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर आपको लिखा है क्विक गाइड वगैरह से हैं यहाँ पर। और ये एप्पल के जो स्टिकर्स हैं वो भी दिए गए हैं इसमें, और ये एकदम सही सलामत है, तो अच्छी बात है ये भी। और आईफोन का यहाँ पर गाइड है। और ये आप देख सकते हैं सिम इजेक्टर टूल, जो कि हम यूज़ करेंगे सिम ट्रे को एग्जैक्ट करने के लिए, जो कि यहाँ पर आपको देख सकते हैं इमेजेस दी गई हैं। तो इसको साइड में रखते हैं। और नाउ हम आते हैं अपने फ़ोन पे, जो कि फ़ोन हमारा ये रहा एप्पल का आईफोन 7, जो कि काफ़ी हद तक अच्छी कंडीशन में। इसको हम कर लेते हैं यहाँ से निकाल लेते हैं कुछ इस तरीके से, और ये इसके बाद यहाँ से। तो दोस्तों फ़ोन आप देख सकते हैं बिल्कुल ही नया है, पैकिंग एकदम परफेक्ट थी, हर चीज़ की परफेक्ट है। और यहाँ से ये देखते हैं पूरी क्वालिटी एकदम, मतलब बिल्ड क्वालिटी जो है स्मूथ है, काफ़ी फिनिशिंग अच्छी है, कोई स्क्रैचेस नहीं है फ़ोन में। आप देख सकते हैं, आपको मैं अच्छी क्लियरिटी में दिखाना चाहूँगा बस। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर कोई भी स्क्रैच नहीं दिया गया है।
और फ़ोन तो अच्छा है ही। तो यहाँ से आप देख सकते हैं फ्रंट कैमरा आपको दिया गया 7/12। यहाँ पर आपको ड्यूल LED फ्लैश लाइट, यहाँ पर एप्पल का लोगो, और इस साइड में यहाँ पर आप देख सकते हैं वाइब्रेट बटन हमें दिया गया है साइलेंट करने के लिए। साइलेंट भी आप इसको कर सकते हैं। तो ये रहा। और यहाँ पर वॉल्यूम अप डाउन, वॉल्यूम को प्लस माइनस करने के लिए यहाँ पर हमें स्पीकर दिए गए दोनों साइड में। अपना यहाँ पर जो कि है चार्जिंग केबल का पॉइंट दिया गया है। और यहाँ पर एकदम वो दिया है, यहाँ पर देख सकते हैं पावर बटन आप देख सकते हैं ये रहा। और नाउ यहाँ पर फ़ोन का आईफोन का यहाँ पर जो दिया गया आप देख सकते हैं आईफोन की प्रिंटिंग। नाउ काफ़ी हद तक ठीक है फ़ोन तो। और यहाँ पर एक चीज़ और दिखा दूँ आपको मैं। सो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं यहाँ पर हमें दिया गया है सिम इजेक्टर पॉइंट, जो कि आप यहाँ से सिम को अपनी इजेक्ट कर सकते हैं। तो आप ये देख सकते हैं ये रहा वो स्पेस। और ठीक है, फ़ोन की जो क्वालिटी है वो काफ़ी हद तक अच्छी है। और इसको हम एक बार बूट करने की कोशिश करेंगे, बैटरी है कि नहीं इसमें चेक कर लेते हैं। दोस्तों देख सकते हैं ये हो गया ऑन एप्पल आईफोन। ये काफ़ी हद तक ठीक है, फ़ोन का साइज़ भी ठीक है, अच्छा साइज़ है। और ये नॉच डिस्प्ले नहीं है बट ठीक है फ़ोन। फ्रेंड्स सारी सेटिंग कर लिया और फ़ोन आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से। बैटरी थोड़ी कम है इसमें, बट इसका हम एक बार सब कुछ सेट कर लिया है। और यहाँ से हम एक बार कैमरा इसका चेक कर लेते हैं। तो कैमरा आप देख सकते हैं काफ़ी हद तक अच्छे क्वालिटी में इमेजेस आएंगी आपके पास। हम एक बार इसको लेने की कोशिश करेंगे इमेज। हमने इमेज पिक कर लिया और यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से अच्छी इमेज आपको इसमें मिल सकती है। और चलते हैं बैक और इसके बाद इसका जो फिंगरप्रिंट है एक बार चेक करते हैं। तो फ्रेंड्स हमने इसको ऑन कर लिया है। बाकी सेटिंग पे जाके आप यहाँ पर अबाउट फ़ोन के बारे में देख सकते हैं। जर्नल में सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएंगी अबाउट फ़ोन। यहाँ पर देख सकते हैं जो वेरिएंट है 32 GB का वेरिएंट है। और उसके बाद आपको मैं बताऊँ कि इसका जो अवेलेबल स्पेस है वो 26.24 GB है। और मॉडल आप देख सकते हैं। बाकी यही इन्फॉर्मेशन थी इसमें। और जो कि रैम इसकी 2 GB रैम आपको इस फ़ोन में मिल जाती है। तो यहाँ से करते हैं हम बैक। और काफ़ी हद तक अच्छा फ़ोन है। अब हम इसके बारे में हम देखते हैं एक बार सिम ट्रैक किस तरीके से वर्क कर रही है, क्या है उसके बारे में हम एक बार देख लेते हैं। तो दोस्तों ये रहा फ़ोन। यहाँ पर हमारे पास सिम इजेक्टर पिन था, ये सिम इजेक्टर पिन। इसको हम एक बार रिमूव करते हैं। कुछ इस तरीके से ओपन होता है, इसको आपको बस क्लिक करना है और ये नॉर्मली ओपन बाहर आ जाएगा। सो तो दोस्तों देख सकते हैं ये रहा सिम इजेक्टर पिन हमने निकाल लिया है। इसको हम इस होल में डालेंगे, ये रहा यहाँ पर। इसको अब देखते हैं, रिमूव करते हैं। तो ये कुछ इस तरीके से इंसर्ट हो जाएगी। एग्ज़िट करेंगे तो ये देख सकते हैं सिंगल सिम आएगी इसमें। और हमारे पास सिम है तो सिम को हम एक बार यूज़ करते हैं इसमें। दोस्तों सिम हमारी कुछ इस तरीके से लगेगी यहाँ पर। इसको हमने कर दिया फिट कर दिया इसे हमने। अब इसको हम करेंगे इसमें इंसर्ट। थोड़ा सा लूज स्पेस है बट इसको थोड़ा सा हमने कर दिया इसमें इंसर्ट। नाउ अब हम इसको ऑन करते हैं फ़ोन को। तो ये ऑन हो चुका है। और यहाँ पर देख सकते हैं सिम को इंसर्ट कर दिया, आइडिया शो कर गया इसमें। तो सिम इजेक्टर का पॉइंट सिंगल सिम फ़ोन है तो ठीक ठाक है। और यहाँ से आप देख सकते हैं ये हमें साइलेंट का बटन, ये वाइब्रेट करेगा जब साइलेंट हो जाएगा। यहाँ से ऑन करेंगे तो ये रिंगर आपको देख सकते हैं। इसको इंक्रीज़ कर सकते हैं आप वॉल्यूम की से। वॉल्यूम कुछ इस तरीके से इंक्रीज़ हो जाएगा, इधर से माइनस हो जाएगा, इधर से प्लस हो जाएगा। सो दोस्तों यही था इस फ़ोन में। और काफ़ी हद तक अच्छा फ़ोन है। साइज़ के मुताबिक तो ठीक है फ़ोन। और ठीक है, सुपर कंडीशन में हमने इसे टू गुड से परचेज़ करा है। और ठीक है, फिर इसको हम यूज़ करके आगे इसके रिव्यूज़ आपको मिलते रहेंगे। सो आज की वीडियो में इतनी बताना चाहूँगा। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक शेयर करना भूलिएगा। और मेरे चैनल पर नए तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा लीजिए ताकि रोज़ ऐसी लेटेस्ट और टेक्निकल वीडियोज़ आपको मैं देता रहूँ। थैंक्स फॉर वॉचिंग। जय हिंद, वंदे मातरम।